ये है जी 32 इंची स्पीकर। ये है हमारे एम्पलीफायर की पावर। 32 इंची स्पीकर भी हिला के रख दिया है। एक बार खड़ा होकर पकड़ के दिखा दे रहा कितना बड़ा है सामने से। देख लो जी, पता लग रहा है कितना बड़ा स्पीकर है। बनाइए वीडियो। देख लो कितना बड़ा स्पीकर है, पूरे दोनों हाथों में आ रहा है, चल रहा है। शायद इंडिया में पहली बार किसी ने इसको चलाया होगा। वो भाग रहा है भाई, भाग रहा है, भाग रहा है, वो भाग रहा है, पकड़ो, वो पकड़ जल्दी। बस हो गया, कहीं नहीं जाता। अब नीचे आ गया ना उससे। टेप लगी थी ना। टेप है नीचे, टेप लगा। वजन तो है। चल रहे।